हेलो गाइस, वेलकम टू माय चैनल फिट विद आयुर्वेदा। आज मैं आपको सर्दी खांसी के लिए एक बहुत ही इजी होम रेमेडी बताऊंगी, जिसके लिए हमें चाहिए अदरक, तुलसी के पत्ते और शहद। थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा लेकर और इसी में हम तुलसी के पत्ते ऐड कर लेंगे। इन दोनों को लेके अच्छे से कूट लेना है। इन दोनों को इस तरह से अच्छे से कूटने के बाद एक कपड़े में डाल के उसकी पोटली इस तरह से एक कपड़े में इसे लेके अच्छे से इससे जूस निकालना है। अब इस जूस में हम ऐड करेंगे थोड़ा सा शहद। इस तरह से शहद को अच्छे से इसमें ऐड करना है। सर्दियों में सर्दी खांसी के लिए इसको लेना है। 1 चम्मच से ज़्यादा ये नहीं लेना चाहिए। इसको दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, दोपहर और शाम के टाइम। इससे सर्दी खांसी में रिलीफ मिलेगा।